यह है महिंद्रा की बोलेरो पावर प्लस 2016 मॉडल है। इसका जो है साकअप जो है चेंज होगा, क्योंकि साकअप जो है टूट गया था, मतलब काम करना बंद कर दिया था। तो गाड़ी जो है एक तरफा जो है लेफ़्ट तरफ का टूटा था, तो लेफ़्ट तरफ बहुत ज़्यादा जा रही थी और बिल्कुल बैलगाड़ी की तरह चलने लगी थी। जो बैठे रहते थे गाड़ी में उनको बहुत धक्का लगता था कि अरे यार कैसे गाड़ी है तुम्हारी ठीक से नहीं चल रही है। ये देखिए चेंज करा दिए हैं, है ना। ये वाला निकल गया है, देख सकते हैं गाइस। ये महिंद्रा का था, ये भी महिंद्रा का लगवा दिए, बढ़िया पूरा चेंज हो गया है। और ये वाला बुश भी चेंज हो गया है, ये वाला बदल गया बुश, तान राड का बुश जो होता है। और एक इधर का चेंज हुआ है और दूसरा जो है इस तरफ का होने वाला है। ये अभी खोल रहे हैं, दोनों तरफ का हो जाएगा, ठीक रहेगा। ये भी ख़राब हो गया है और स्टीयरिंग से भी आवाज़ आने लगा था इसी वजह शायद, है ना। और साकअप कट जाने से और पीछे से भी आवाज़ आने लग गया था। तो ये पूरा आज कमानी का काम जो है करवा दिए हैं, है ना। कमानी का काम भी हो गया पूरा कंप्लीट, तो गाड़ी जो है ठीक अब चलेगी। आशा यही रखते हैं। कमानी का पूरा काम जो है ना, जो भी बुश कट गए थे पूरा दम दिला दिए हैं, इसीलिए तो ठीक से जो है चलने लग जाएगी। ये दिन देखिए बुश ये पूरा कट गए थे, कैसे हो गए, इसीलिए तो बहुत आवाज करता था। बीच का बुश जो होता है ना, चारों तरफ वो करवा दिए थे, फिर भी आवाज बहुत आ रहा था, ब्रेक से पूरा घिस गया था। इसलिए आज वह बहुत इसका जो भी समझ काम था पूरा टोटल काम करा रहे हैं, प्लस सर्विसिंग भी कराना है अभी। लेकिन विशेष करके साकअप पर फोकस है, क्योंकि साकअप जो है एक बार खराब हो जाता है तो बहुत समस्या आती है। ये रहा साकअप नया, इस तरफ बायोस्ट अभी लगेगा ये वाला, खोल रहे हैं फिर से चेंज करेंगे। तो बने रहें आखिर तक वीडियो में, वीडियो पूरा जरूर देखना, क्या रहता है, क्या प्रोसेस रहता है ना, पूरा खोलने फिट करने का। ये दोस्तों निकल गया ये वाला पुराना वाला, अब ये वाला नया वाला लगाएंगे, है ना। ये रहा, इसके अंदर ऑयल रहता होगा ना। हाँ अच्छा, हाँ हाँ आप जो है साकअप चेंज नहीं कराएंगे ना टाइम से, साकअप खराब हो चुका है शॉक अब्जॉर्बर, तो क्या होगा कि आपका स्टीयरिंग जो है आवाज आएगी, कंपन होगा, बहुत हिलेगा और किसी भी समय दुर्घटनाग्रस्त हो सकता है। गाड़ी मोड़ में पलट सकता है, आपके टायर जो है घिसने लगेंगे। देखिए इसका टायर थोड़ा घिसा भी है, टायर घिसने लगेंगे। उसके साथ साथ लिंक रॉड टूट सकता है, तो स्टीयरिंग जाम हो जाएगा, आपको बहुत ज्यादा आर्थिक नुकसान हो सकता है। इसलिए साकअप खराब है, लिंक रॉड खराब है, बैलेंसिंग खराब है ना, तो किसी भी स्थानीय मैकेनिक के पास ले जाकर के अपनी गाड़ी का टेस्ट करवा सकते हैं। अगर आवश्यकता पड़ती है, जो पार्ट्स खराब हैं तो उनको आप बनवा भी सकते हैं। अभी ब्रेक शू लगा रहे थे तो ऐसे देखिए, ये ब्रेक शू बहुत ज्यादा घिस गए थे दोनों, तभी ब्रेक लगाते तो बहुत आवाज आता था। ये पूरा घिस गया था ब्रेक शू, तभी ब्रेक लगा रहे थे बहुत आवाज आया करता, खर खर खर, है ना। ऐसे लग रहा है कोई चीज खींच रहा हो, ठीक हो, ऐसे ही लगता है वो खींच रहा था, इसलिए आवाज आया करता था ब्रेक शू। तो अपना टाइम से गाड़ी जो है दिखाते रहें और मेंटेन कराते रहें। तो इसको फिटिंग कर रहे हैं दोस्तों। स्टीयरिंग जो समस्या था कंपन का वो अब समाप्त हो जाएगा। ये लग गया, वाशर लग गए और साकअप लग गया है, तो तान राड बुश जहाँ, इसलिए बहुत ज्यादा आवाज आ रहा है। और एक ये वाला बुश उधर भी लगा है, ठीक है वैसे ही। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। या वीडियो में इतना ही। आज हमने दिखाया कि कैसे जो है इसका साकअप चेंज करते हैं और बुश बदलते हैं। वीडियो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।